अरे सुन ना, चल ना साथ में चल करके पबजी खेलते हैं। पबजी? अरे नहीं नहीं, पबजी खेलना औरतों का काम नहीं है, कुछ और काम है तो बताओ। अच्छा ठीक है, फिर एक काम करो, तुम किचन जाओ, मेरे लिए गर्मा गर्म पकोड़े बना दो और साथ में 1 कप गर्मा गर्म चाय और 1 प्लेट मैगी, और साथ में तुम बना दो मेरे लिए Aduh.